हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा एम्पलीफायर है 6K और इसकी पावर हम आपको दिखाते हैं। अभी हमने इसको कर दिया है ब्रिज मोड पे और ब्रिज मोड पे लगभग AC 140 वोल्टेज आ रही है। मतलब एक ही चैनल चल रहा है, एक बंद है, मतलब इस दोनों को ब्रिज कर दिया है। और स्पीकर का क्या हाल होता है 21 इंची का मैं आपको दिखाता हूँ। मैं एम्पेयर भी दिखा देता हूँ कितना एम्पेयर लोड ले रहा है। मतलब फुल पीक लेवल पे जाने के बाद भी 8 एम्पेयर तक गया है। और यही अगर मान लो कोई आप क्लास TD या क्लास H या क्लास AB लगा लेंगे तो ये कम से कम 20 एम्पेयर तक चला जाएगा, 20 से 25 एम्पेयर चला जाएगा, क्योंकि 21 इंची डबल मैग्नेट 6 इंची वॉइस कोयल का स्पीकर है। और क्या हाल करा है वो आपने देखा है। एक्चुअली लोगों को सिर्फ ये लगता है कि बड़ा है तो बेहतर, हमारे हिंदुस्तान में तो यही है, बड़ा है तो बेहतर है, भारी है तो अबे भाई साहब एक हाथ से एम्पलीफायर हो रहा है, इसमें पावर कहाँ से होगी। सर ये टेक्नोलॉजी है। टेक्नोलॉजी मीन्स पहले टीवी कितने बड़े बड़े होते थे, अब टीवी कितने छोटे हो गए हैं। पहले ये LED लाइट देखो कितनी बड़ी होती थी, आज देखो पूरी LED लाइट कितनी छोटी हो गई है। और पहले कंप्यूटर इतना बड़ा होता था कि पूरा एक कमरा लग जाता था। कंप्यूटर आज आपके फ़ोन में आप जेब में रख सकते हो, कैमरा उसके अंदर है। ये टेक्निक है, तो हमने उस टेक्निक को पढ़ा है, टेक्निक के सारे चल रहे हैं। और बहुत लाइट वेट एम्पलीफायर है और बहुत समझदार एम्पलीफायर है। आप जितना मर्जी खोलो आपका सामान नहीं उड़ने देगा। मैंने अंदर बताया, इसके अंदर लाइट का एक जो हमारी लाल लाइट जलती है उसके अंदर हमने एक कंपोनेंट लगाया है LCR, लाइट कंट्रोल रिमोट। जैसे ही आपका ऑपरेटर लाल लाइट तक उसको पहुँचाएगा, हमारा एम्पलीफायर उसको लाल लाइट को जलते ही समझ जाएगा कि भाई साहब लाल लाइट जल रही है, और वो उसको वहीं स्टील कर देगा। आप जितना मर्जी वॉल्यूम खोल लो, स्पीकर नहीं उड़ेगा। बहुत रेयर चांस है कि कोई गाना ही ऐसा आ गया कि बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया तो कोई 10% चांस है, 90% एक बिल्कुल चांस नहीं है स्पीकर उड़ने का। एक बार दोबारा टेस्टिंग दिखाता हूँ आपको।